और इसी बीच पंजाब से एक बड़ी खबर आपको बता दें, करतारपुर कॉरिडोर पर बयान के लिए विपक्षी दलों का धरना जारी है। टिप्पणी को लेकर पंजाब के डीजीपी को हटाने की मांग की जा रही है। आपको बता दें, आम आदमी पार्टी और एसएडी ने इस्तीफा मांगा है। आपको बता दें, धरना देकर डीजीपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जेल भेजने की मांग की जा रही है। सदन की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित कर दी गई है। पंजाब से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, आम आदमी पार्टी और एसएडी ने इस्तीफा मांगा है पंजाब के डीजीपी का। आपको बता दें, करतारपुर कॉरिडोर पर जो बयान डीजीपी ने दिया था उसको लेकर के यहां पर हंगामा हो रहा है। आपको बता दें, टिप्पणी को लेकर पंजाब के डीजीपी के इस्तीफे की मांग की जा रही है। आपको बता दें, आम आदमी पार्टी और शिरोमणि अकाली दल, इन दोनों ही पार्टियों ने यहां पर डीजीपी की जो डीजीपी है उनका इस्तीफे की मांग यहां पर की है। उन्होंने कहा है कि डीजीपी जो है वो इस्तीफा दे। तुरंत करतारपुर कॉरिडोर को लेकर के उन्होंने बयान दिया था, आपको बता दें, और विपक्षी दलों ने इस पर काफी ज्यादा आक्रोश उनके अंदर है और लगातार वो इस्तीफे की मांग यहां पर कर रहे हैं। आपको बता दें कि पंजाब से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, धरना देकर डीजीपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर उनको जेल भेजने की मांग भी यहां पर आम आदमी पार्टी और शिरोमणि अकाली दल के जो नेता है, जो कार्यकर्ता है, वो यहां पर कर रहे हैं। इस्तीफे की मांग की जा रही है। साथ ही आपको बता दें कि न सिर्फ इस्तीफे की मांग बल्कि उनको जेल भेजने की बात भी यहां पर की जा रही है। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं पंजाब से, जहां आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी और शिरोमणि अकाली दल ने इस्तीफा मांगा है पंजाब के डीजीपी का। धरना देकर डीजीपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उनको जेल भेजने की बात भी, उनको जेल भेजने की मांग भी यहाँ पर की जा रही है। सदन की कार्यवाही कल तक के लिए फिलहाल आपको बता दें स्थगित कर दी गई है। जिस तरह के हालात वहां पर बने हैं, आपको बता दें लगातार प्रदर्शन हो रहा है डीजीपी के बयान पर। भारत का प्रमुख न्यूज चैनल ANB न्यूज। अगर आप भी अपनी प्रतिभा दिखाना चाहते हैं और खबरों को हम तक पहुंचाना चाहते हैं, तो तमाम खबरों को करें अपने मोबाइल पर रिकॉर्ड और 7888497079 पर करें व्हाट्सएप। साथ ही दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को करें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।